ओह गॉड, उस पागल से बात करते करते यही नींद आ गई। क्या ये लड़का फिर कॉल कर रहा है? बिल्कुल ही पागल है क्या? हेलो। गुड मॉर्निंग डॉल। डॉल? आर यू किडिंग मी? राइट, डॉल डजंट स्नोर। स्नोर? हाँ, कभी देखा है डॉल्स को खर्राटे मारते हुए? खर्राटे? यस, खर्राटे। हा हा हा, यू मस्ट बी डिल्यूशनल, क्योंकि मैं खर्राटे नहीं लेती। डिड यू गेट दैट? I have recording, doll. I can send you that, or I can send that to your crush. What say? तुम ऐसा नहीं करोगे, ओके? Okay, but first say, Rahul, you are the best, and I am eagerly waiting to meet you. Okay? Hell, nah. All right, let me check. Shivank with the heart. कहाँ गया उसका नाम? Yes, मिल गया. Wait. Rahul, you're the best, and I'm eagerly waiting to meet you. Thank you, sweetie. पर एक बात बताऊं, ऐसी कोई रिकॉर्डिंग थी ही नहीं मेरे पास. Bye bye. Rahul, you bastard loser! I'm so gonna kill you. लड़कियों को उनके फोटोज और वॉइस क्लिप से ब्लैकमेल करते हो. What did you say? What? सही तो बोल रही हूँ. तुम जैसे लड़के यही तो करते हैं. Bye. हाँ, बाय. मेरी कॉल कट कर दी. I was supposed to hang on him. क्या हो गया? Why are you looking so upset? Not a good day, sir. It's okay. Life में ups and downs आते रहते हैं. वो तो ठीक है सर, पर क्या आपसे एक रिक्वेस्ट कर सकती हूँ? हाँ, बोलो ना. सर, पूछना था कि क्या मैं किसी और शिफ्ट में काम कर सकती हूँ? I mean, कोई अवेलेबल शिफ्ट, या मैं किसी और से टर्न चेंज कर लूँ? क्यों? सब ठीक तो है ना? सर, वो एक्चुअली वीर, ही इज टू मच, टू बॉसी. पता नहीं अपने आप को क्या समझता है. ऐसे बिहेव करता है जैसे वो ही बॉस हो. वो सीनियर है तो उसकी बात तो माननी पड़ेगी ना बेटा. अरे नहीं सर, प्रॉब्लम बात मानने की नहीं है, पर वो बहुत रूडली बात करता है. हर वक्त झगड़ा करने के लिए रेडी रहता है. कंप्लेंट्स तो वैसे बहुत आ रही है उसकी. चलो ठीक है, मैं देखता हूँ, टाइट करता हूँ उसको. रियली? थैंक यू सर. पर शिफ्ट नहीं चेंज कर पाऊंगा तुम्हारी. अगर करनी है तो अपनी फ्रेंड दिया के साथ ही कर सकती हो तुम. नहीं, दिया के साथ कैसे करूँ? ये तो उसके जिम का टाइम होता है. सुनेगी तो बहुत मारेगी वो मुझे. क्या सोच रही हो? नहीं सर, कोई बात नहीं. मैं अपनी शिफ्ट में ही काम कर लूँगी. आप बस वीर को समझा लेना. हाँ, वो मैं समझा दूंगा. अच्छा, मेरी एक दिन दिया से बात हुई तो वो बोल रही थी कि तुम मफिन और पेस्ट्रीज अच्छी बनाती हो. हाँ सर, बचपन से बेकिंग का शौक है मुझे तो. रियली? तो फिर हमारे कैफे में क्यों नहीं बनाती न्यू रेसिपीज? लोकल मफिन्स और पेस्ट्रीज तो सर्व करते ही हैं हम यहाँ, पर अगर तुम कुछ एग्जॉटिक बनाओ तो. सर. अरे कमीशन ले लेना. चलो, हर मफिन्स या पेस्ट्रीज पे 8% तुम्हारा. हैप्पी? रियली सर? थैंक यू सो मच. चलो फिर लग जाओ काम पे. वाओ, कैफे भी खाली है. चलो, मफिन्स की कोई अच्छी सी रेसिपी ढूंढ लेती हूँ जल्दी जल्दी. ये लड़का फिर कॉल कर रहा है. जाओ, करते रहो फिर. इस बार कॉल ही नहीं उठाने की. करते रहे कॉल. अरे यार, भूत की तरह पीछे ही पड़ गया ये तो. क्या है? क्या चाहिए तुम्हें? Say sorry. क्यों? I said sorry. मैं नहीं बोलूंगी सॉरी. और मैं क्यों बोलूं सॉरी? परेशान तो तुम करते हो मुझे बार बार कॉल करके. You shouldn't have said that in the morning. What? वही. राहुल तुम ड्रंक हो. Oh my God, तुमने शराब पी है? तो अब ड्रिंक भी तुमसे पूछ के करूंगा. राहुल, are you okay? मैं किसी को कॉल करूं? You don't seem fine. I am fine. मुझे क्या होगा? I'm walking on the road. Hell no! Please कहीं साइड में बैठो. Okay.
बेटर? क्या कर रही थी तुम? एज इफ तुम्हें याद रहने वाली है ये सारी बात। I remember everything, doll. अच्छा, नाइस। मैं कोई एग्जॉटिक रेसिपी ढूंढ रही थी मफिन की। अरे उसमें कौन सी बड़ी बात है। मैदा लो, शुगर लो, ढेर सारा कोको पाउडर एंड देन मिक्सिंग। लॉल, ड्रंक राहुल इज वे बेटर देन नॉर्मल राहुल। और बताओ। Color soda mix, salt mix and mix and mix and mix.